Okay, that actually that's a good idea. Yeah, fine. Okay, so in our side, sir, everything is okay. Sir, this is when I introduce yourself, and then after you can start your whole session, like 11 bit 11 to 12. Okay, and if Okay. any query it will be arise from the viewer sides, they can ask to me on my mail ID. Okay, so I see that my mail ID also. I just give the my I just write on my mail ID so viewers can easily share their idea to me. Okay. ओके दैट्स नाइस। तो यस सर. अगर कोई 1 आवर सेशन के अंदर कोई मुझे क्वेश्चन पूछना चाहता है या सो दे कैन जस्ट ईमेल यू एंड आफ्टर लाइक आई एम डन विद लाइक 45 मिनट्स और 1 आवर देन यू विल बी फॉरवर्डिंग देयर क्वेश्चन टू मी एंड आई विल बी आंसरिंग देम लाइव राइट ऐसा होगा ना। यस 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 सर. गॉट इट गॉट इट। जस्ट सेकंड सर, वी हैव मच. राइट. यस सर, प्लीज बी आई जस्ट इंट्रोड्यूस योर सेल्फ फर्स्ट. ओके, व्हाट यू सेंड टू मी आई जस्ट ट्राई टू इंट्रोड्यूस योर सेल्फ, एंड इफ एनी क्वेरी रिलेटेड विथ अवर सेशन, सो आई विल फर्स्ट प्रेजेंट माई स्क्रीन. ओके, ओके एंड देन आफ्टर यू कैन प्रेजेंट देन आफ्टर यू कैन शेयर विथ योर प्रेजेंटेशन स्लाइड सर, सेम वे. श्योर। तो या शुड आई स्टॉप दिस प्रेजेंटेशन राइट नाउ? यस यस सर, यस सर. डन। नो सर, इट्स नॉट डन इन योर साइड, इट्स इट्स ओपन नॉट राइट. डन या नाउ। यस सर, आपको दिख रहा है मेरा ये स्लाइड? हेलो, जस्ट अ सेकंड। नहीं मुझे आपका स्लाइड नहीं दिख रहा है बट आई एम सीइंग दैट अश्विन कुमार पटेल इज प्रेजेंटिंग। ओके. ठीक है, मैं ऐसे ही वर्बली बोल दूंगा, ऐसा होगा तो कोई टेंशन नहीं है. स्पेल, या यू कैन प्रेजेंट योर स्लाइड सर नाउ. सर, सो शार्प 11 o'clock वी स्टार्ट अवर सेशन. ओके, ओके श्योर डन। आई ओपन माय स्लाइड। यस सर. Everything is okay on your side, sir? Yeah, everything perfect. Fine. I am ready to rock and roll. So 1 minute left. ऐसे 11 बजे मैं स्टार्ट कर देता हूँ सर. Yes, please. फाइन. या आई एम स्टार्टिंग सर. Sure.
All the best. Good morning, all. Very good morning to all my friends. So today we have a very wonderful session on the power of thoughts and power of positivity. So I heartily welcome to our guest speaker, Mohit sir. He is concentrate the law of attractions activity. So I just introduce to him with a very small introduction. Mohit sir was born in a small town with a very big dreams. He believed that everything is possible in this world, which made him get this his dream job in world's best IT companies like Apple, where he's worked from 2 years. His passion is to help people, so he left his job to start his own company and started Mind, Body and Soul, which is India's first online law of attraction schools. He has also conducted the life transforming online workshops on the law of attractions. He has conducted live workshops in the various schools, colleges and the big corporate sectors. In the last 5 years, he has helped more than 15,000 people from across the world. He is well known by the name of the magical Mohit. Mohit sir is the life coach and the law of attraction coach, and in the today's webinar, he will share with the success story and also guide us on how to have the positive minders and live your dream life. So I heartily welcome to Mohit sir, and now I hand over to whole session with the Mohit sir. Please, sir. So first of all, thank you so much, Dr. Ashwin, for this wonderful introduction. You know, thank you so much. I want to start by saying thank you for inviting me to conduct this live webinar for your college. You know, I would say our college, Parul University, and I believe that all the people who are viewing this video will enjoy and learn something new today, and they can also live a very happy and positive life. So thank you so much for this wonderful introduction. So before I start, you know, I always have this, you know, question and answer. I'll always ask people that how many of you want to live a happy life? How many of you want to live a positive life? You know, how many of you want to live a successful life? And normally everyone raise their hands that I want to, yes, mujhe happy rehna hai, mujhe positive rehna hai, aur mujhe successful rehna hai. But this is, you know, this today we are having this live webinar. So जो भी मुझे देख रहा होगा सब लोग यही सोच रहे होंगे कि यस मुझे भी हैप्पी पॉजिटिव और सक्सेसफुल बनना है बट कैसे बन सकते हैं यू नो दैट इज द क्वेश्चन हाउ टू लिव अ पॉजिटिव लाइफ हाउ टू लिव अ हैप्पी एंड सक्सेसफुल लाइफ सो टुडे इन दिस लाइव वेबिनार यू आर गोइंग टू अंडरस्टैंड एंड यू आर गोइंग टू गेट द आंसर्स ऑफ हाउ टू मेक योर ड्रीम्स कम ट्रू हाउ टू लिव अ पॉजिटिव एंड एक्साइटिंग लाइफ एंड हाउ यू कैन अचीव ऑल योर ड्रीम्स इन लाइफ So it's all about mindset, you know, when we say mind, body and soul. I started this school 5 years back, but let me first share you my success story because this is something which is very unique and this will inspire you to understand what is law of attraction. So I was born in a very small town, Gandhidham, and when I was 6 months, I was brought to Anand. So main Anand mein mera schooling hua hai, maine apna education Anand mein kiya hai. एंड आई एम कमिंग फ्रॉम अ वेरी लोअर मिडिल क्लास फैमिली हम लोग 20 साल रेंट के घर पे रहते थे आई स्टिल रिमेम्बर के ऐसा टाइम हमने देखा है जिसमें वी डिंट हैड 100 रुपीज टू पे मेड हमारे जो काम वाली ने छोड़ के चली गई थी क्योंकि हमारे पास 100 रुपये भी नहीं थे सो आई हैव गॉन थ्रू सो मच स्ट्रगल्स व्हेन आई वाज अ किड फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स देयर वर लॉट ऑफ रिलेशनशिप प्रॉब्लम देयर वर लॉट ऑफ इमोशनल प्रॉब्लम एंड इन When I was a small kid, there was a lot of, you know, emotional problem and I was a very average kid. मैं जितना भी मेहनत करता था, मैं जितना भी पढ़ता था, मुझे हमेशा 60, 65, बहुत average score आता था schools में. और उसकी वजह से मेरा confidence भी बहुत down था. I was a very, you know, introvert kid. मैं ज़्यादा दोस्त नहीं बना पाता था. मुझे बहुत fear था, जैसे fear of public speaking, fear of water, fear of heights. So I was a very negative kid. I was a very angry kid, I would say. लेकिन मेरे में एक अच्छी बात थी कि मैं सपने बहुत बड़े देखता था एंड जब मैं अपने सपने अपने ड्रीम्स के बारे में शेयर करता था अपने पेरेंट्स के साथ मुझे हमेशा यू नो जैसे मिडिल क्लास पेरेंट्स बोलते हैं कि बहुत हवा में मत उड़ा कर यू नो अपनी औकात में सपने देखने चाहिए तो मेरे डैड का भी यही डायलॉग था कि हम मिडिल क्लास लोग हैं तो तू भी नौकरी करेगा पढ़ेगा मेहनत करेगा नौकरी करेगा शादी करेगा ऐसी ही लाइफ होती है एंड आई यूज टू ऑलवेज फाइट विथ हिम एंड आई यूज टू से नहीं मुझे कुछ बड़ा करना है लाइफ में मुझे आपकी तरह यू नो स्ट्रगल नहीं करना है लाइफ में आई वॉन्ट टू डू समथिंग बिग
तो मुझे यू नो ऐसे ही बोलते थे पैसे पेड़ पे नहीं उगते, यू नो टिपिकल मिडिल क्लास फैमिली डायलॉग्स। तो मैं भी बचपन में यही सुनते हुए आया हूँ कि पैसे पेड़ पे नहीं उगते, यू नो औकात में सपने देखा करो, बड़े सपने मत देखा करो। और जितनी यू नो वन ऑफ हिज फेवरेट डायलॉग्स हुआ, जितनी जितनी चादर है उतने ही पैर फैलाने चाहिए एंड ऑल दिस थिंग्स। सो आई यूज टू यू नो फाइट अ लॉट विद माई डैड व्हेन आई वॉज अ किड, एंड आई यूज टू से दैट यू नो आई विल ड्रीम बिग नो मैटर वॉट यू से। एंड जब मैं उनको उनके साथ ये आर्ग्यूमेंट करता था दैट नो वी शुड ड्रीम बिग बिकॉज जब तक आप बड़े सपने नहीं देखोगे तो आप बड़े लाइफ में कैसे कुछ कर पाओगे। एंड देन आई वुड से द जर्नी स्टार्टेड विथ लाइक अमेजिंग ड्रीम्स एंड मैजिकल एक्सपीरियंसेस। सो इन 12th आई गॉट आई थिंक समथिंग अराउंड 63-64% इन 12th। तो इट वॉज वेरी डिफिकल्ट फॉर मी टू गेट एडमिशन। तो बहुत मुश्किल से यू नो मुझे एडमिशन मिला एंड कॉलेज वॉज इन बड़ोड़ा। एंड आई वुड से दैट यू नो यू ऑल कैन को रिलेट विथ मी बिकॉज आई टुक एडमिशन इन पारुल यूनिवर्सिटी इन 2006 इन इंजीनियरिंग। सो दैट वॉज अ टाइम। एक्सक्यूज मी सर, यस सॉरी सॉरी टू इंटरप्ट यू सर, सर योर वीडियो इज ऑन सर। या माय वीडियो इज ऑन। ओके फाइन, या प्लीज कंटिन्यू। सो यस इन 2006 आई जॉइन पारुल इंस्टीट्यूट एज एन इंजीनियर। आई ज्वाइन इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन डिपार्टमेंट। मुझे कंप्यूटर्स का बहुत शौक था तो आई अप्लाई फॉर कंप्यूटर इंजीनियरिंग, बट उस टाइम पे एडमिशन फुल हो गया था। सो यू नो द नेक्स्ट ऑप्शन वॉज इलेक्ट्रॉनिक्स और सिविल और मैकेनिकल। सो आई सिलेक्टेड इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन बिकॉज देर वॉज सम बिट पार्ट ऑफ कंप्यूटर इन इट। एंड मैंने सोचा था कि यू नो अगर चांस मिले तो सेकेंड ईयर में मैं शिफ्ट कर दूंगा। सो आई फेल्ट दैट यू नो बिकॉज ऑफ माई एवरेज मार्क्स आई वॉजंट एबल टू गेट इन टू आई आई टीज और आई एम्स और यू नो सच बिग यूनिवर्सिटीज। बट आई थिंक दैट एटलीस्ट समथिंग इज बेटर देन नथिंग। यू शुड स्टार्ट, यू नो स्टार्टिंग इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग। इफ यू स्टार्ट टू फॉलो योर ड्रीम्स 50% वर्क इज डन देयर। एंड इन द थर्ड ईयर ऑफ माई कॉलेज आई स्टिल रिमेंबर 2009 द ईयर दैट एक्चुअली चेंज माई लाइफ कम्प्लीटली वॉज 2009। मैं बड़ोड़ा में था। आई वॉज एट माई फ्रेंड्स हाउस एंड वी वर डूइंग सम रिसर्च वर्क। हम कुछ प्रोजेक्ट कर रहे थे, हमको पारुल यूनिवर्सिटी से कुछ प्रोजेक्ट मिल रहा था। एंड व्हाइल वी वर डूइंग अ प्रोजेक्ट सडनली हिज नेबर केम एंड ही गेव अस दिस यू नो वीडियो टू वॉच। ही सेड दैट यू शुड वॉच दिस वीडियो, यू नो स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा है। आई आई टीज, आई आई एम, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी, ऑक्सफर्ड यूनिवर्सिटी सब जगह ये वीडियो दिखा रहे हैं। दिस इज अ लाइफ चेंजिंग वीडियो, यू शुड ऑल्सो वॉच दिस वीडियो। सो वी आर ऑल्सो वेरी एक्साइटेड, यू नो क्या है, चलो हम देखते हैं यू नो ऐसा क्या दिखाया है इस वीडियो में। सो वी वॉच द वीडियो, वी आर वेरी एक्साइटेड दैट डे। वी वॉच द 90 मिनट्स वीडियो। द नेम ऑफ द वीडियो वॉज द सीक्रेट। एंड इफ यू हैव नॉट वॉच द सीक्रेट आई विल टेल यू गो एंड वॉच दिस वीडियो टूडे। चाहे आपके एग्जाम्स चल रहे, इट विल ओनली टेक 90 मिनट्स, बट दिस वीडियो कैन डेफिनेटली चेंज योर लाइफ। दिस वीडियो कैन ब्रिंग सो मेनी आंसर्स टू योर क्वेश्चंस that this video has actually changed my life. मेरे लाइफ में अब तक दो लाइफ चेंजिंग दिन थे। एक तो ये था जिसमें मेरे को सीक्रेट के बारे में पता चला। सो द क्वेश्चन इज यू नो आई विल शेयर यू वॉट इज द सीक्रेट, वॉट इज लॉ ऑफ अट्रैक्शन। तो सीक्रेट मूवी में लॉ ऑफ अट्रैक्शन के बारे में सिखाया है, बताया है। नॉर्मली जब हम स्कूल में जाते हैं वी हैव सब्जेक्ट्स लाइक साइंस, साइंस में फिजिक्स होता है, फिजिक्स में दे टीच अस अबाउट लॉट ऑफ डिफरेंट लॉज ऑफ यूनिवर्स लाइक लॉ ऑफ ग्रेविटी, लॉ न्यूटन्स लॉ एंड डिफरेंट लॉज। बट लॉ ऑफ अट्रैक्शन के बारे में वो चीज़ नहीं बताते। लॉ ऑफ अट्रैक्शन इज द मोस्ट पावरफुल लॉ इन द यूनिवर्स। सो बिफोर आई से अबाउट वॉट इज लॉ ऑफ अट्रैक्शन, लेट मी शेयर यू दैट जैसे लॉ ऑफ ग्रेविटी होता है, यू नो इट्स अ यूनिवर्सल लॉ। चाहे आप ऑस्ट्रेलिया में हो, चाहे आप US में हो, चाहे आप इंडिया में हो, अगर आप 10th फ्लोर से नीचे जंप करते हो, चाहे आप बहुत अच्छे इंसान हो या बहुत बुरे इंसान, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता। अगर आप 10th फ्लोर से जंप करके मतलब आप नीचे ही अट्रैक्टिव टुवर्ड्स द ग्राउंड, दैट इज लॉ ऑफ ग्रेविटी एंड इट इज वर्किंग यूनिवर्सली एवरी सिंगल प्लेस ऑन दिस प्लैनेट। ओन लाइफ, हम खुद की डेस्टिनी खुद लिखते हैं। एंड हाउ, so you know it's a very small example I will you know give you to explain exactly how law of attraction works. So imagine karo ki aap ek magnet ke
थिंक एंड वॉट एवर वी फील क्रिएट्स अवर एनर्जी वाइब्रेशन. सो अगर आपने फिजिक्स पढ़ा होगा आपको पता होगा, अगर आपने साइंस भी पढ़ा होगा स्कूल में तो आपको बताया गया होगा कि एवरीथिंग इज एनर्जी, वेदर इट इज सॉलिड लिक्विड और गैस, सब कुछ एनर्जी होता है एंड वी ऑल आर वाइब्रेटिंग ऑन डिफरेंट एनर्जी लेवल्स एंड फ्रीक्वेंसी. सो अगर मैं पॉजिटिव सोचता हूँ और मैं खुश हूँ, मैं बहुत एक्साइटेड हूँ और मेरा बिलीव्स बहुत पॉजिटिव है, देन आई विल स्टार्ट अट्रैक्टिंग मोर पॉजिटिव सिचुएशंस एंड पीपल इन माई लाइफ. लेकिन अगर मैं बहुत नेगेटिव सोच रहा हूँ, अगर मैं नेगेटिव फील कर रहा हूँ, मैं बहुत डिप्रेस फील कर रहा हूँ, मैं बहुत सैड फील कर रहा हूँ, मैं बहुत एंग्री फील कर रहा हूँ, देन आई विल अट्रैक्ट मोर सिचुएशंस इन माई लाइफ दैट विल मेक मी फील मोर एंग्री एंड मोर सैड. आपने देखा होगा आप यू नो मॉर्निंग में जब उठते हो और उठते ही बहुत अगर जब कंप्लेन करते हो, बहुत इरिटेटेड मूड में होते हो, बहुत खराब मूड से दिन शुरू होता है, तो पूरे दिन में बहुत खराब चीज़ें होती रहती है वन आफ्टर अदर, यू नो द थिंग्स स्टार्ट्स टू हैपन और आपको लगता है रात तो मेरा दिन ही बहुत खराब है, क्यों ऐसा हो रहा है. दिस इज एक्चुअली लॉ ऑफ अट्रैक्शन एंड देन योर एंटायर डे गोज ग्रेट, यू नो यू अट्रैक्ट लॉट ऑफ स्मॉल स्मॉल गुड थिंग्स थ्रू आउट द डे. तो लॉ ऑफ अट्रैक्शन के बारे में बहुत लोगों को नहीं भी पता होगा बट वी ऑल एक्सपीरियंस इट इन आवर डे टू डे लाइफ. यू नो सम पीपल आर वेरी लकी, सम पीपल आर वेरी अनलकी. व्हाट इज द साइंस बिहाइंड इट? साइंस इज द लॉ ऑफ अट्रैक्शन. सो लेट मी गिव यू वन मोर एग्जाम्पल कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन कैसे काम करता है. ओके सो वी ऑल वॉच टेलीविजन राइट? सो लाइक टेलीविजन, टेलीविजन इज ऑलवेज यू नो ब्रॉडकास्टिंग सिग्नल्स एंड फ्रीक्वेंसीज. हर एक चैनल अलग अलग फ्रीक्वेंसी पे आता है, अलग अलग चैनल होते हैं राइट? जैसे एमटीवी का अलग चैनल है, कार्टून नेटवर्क अलग चैनल है, न्यूज़ अलग चैनल्स पे आते हैं. सो अगर मैं कार्टून नेटवर्क देख रहा हूँ फॉर एग्जांपल बिकॉज आई लव वॉचिंग कार्टून्स, तो इफ आई एम वॉचिंग कार्टून नेटवर्क एट द चैनल नंबर 11, तो दैट डजंट मीन कि दूसरा चैनल नहीं है इस दुनिया में. हर एक चैनल अवेलेबल है लेकिन मैं उस फ्रीक्वेंसी पे शिफ्ट करता हूँ और मुझे वो चीज़ दिखती है. अगर मैं अपनी फ्रीक्वेंसी शिफ्ट करता हूँ, अगर मैं चैनल 11 से चैनल 12 पर जाता हूँ, देन आई विल सी अनदर सीरीज, टीवी सीरीज. लाइक मैं एमटीवी पे आ जाऊँगा, मुझे एमटीवी दिखेगा. उसका मतलब ये नहीं है कि कार्टून नेटवर्क नहीं है राइट? उसका मतलब ये है दैट आई एम चूजिंग दैट फ्रीक्वेंसी, आई वॉन्ट टू वॉच दैट. सिमिलरली हमारा जो माइंड है वो भी एक यू नो रेडियो टावर या टेलीविजन टावर की तरह है, जिसमें हम जो भी चीज सोचते हैं वो एक फ्रीक्वेंसी है. एवरी थॉट इज अ फ्रीक्वेंसी. तो वो फ्रीक्वेंसी की तरह से पूरे वर्ल्ड में जा रहा है, यूनिवर्स में जा रहा है. और आपके जो फ्रीक्वेंसी और थॉट्स जो मैच होते हैं वो सिमिलर थॉट्स अट्रैक्ट होगा वापस. सो लॉ ऑफ अट्रैक्शन सेज दैट लाइक अट्रैक्ट्स लाइक एट द लेवल ऑफ थॉट्स एंड वाइब्रेशंस. सो इफ आई एम थिंकिंग पॉजिटिव थॉट्स आई विल स्टार्ट अट्रैक्टिंग मोर पॉजिटिव थॉट्स. बहुत लोगों को ये गलत फहमी होती है कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन मतलब जो सोचोगे वही होगा. यू नो मैं सोचता हूँ कि मुझे BMW चाहिए तो मेरे को BMW आ जाएगा, ऐसे नहीं होता है. यू नो दैट इज नॉट हाउ इट वर्क्स. अगर आप BMW के बारे में सोचोगे बहुत तो आपको दिखना शुरू हो जाएगा, आपको मोबाइल में दिखेगा या आपको बाहर दिखेगा. अगर आप लॉकडाउन में हो शायद आपको कंप्यूटर में दिखे, मोबाइल में दिखे, तो आपको वो चीज़ और माइंड में थॉट्स आना शुरू हो जाएगा. यू विल स्टार्ट अट्रैक्ट मोर फोटोज, मोर थॉट्स. And then you need to think and feel positive and take positive action and make a plan to, you know, buy that thing in the future. So I believe that you should dream big because once you understand law of attraction, it can change your life completely. So jab mujhe pata chala, jab maine the secret ka video dekha, I was very excited. Wow, man, you know, aisa bhi hota hai. Mujhe pata chal gaya ki why was I very negative. Mere life mein kyun itni negative cheeze ho rahi thi. मुझे वो चीज़ का आंसर मिल गया, मुझे पता चल गया कि हमारे दुनिया में वाई 1% ऑफ द पीपल, 1% ऑफ द पॉपुलेशन ऑफ द वर्ल्ड इज अर्निंग 96% ऑफ द मनी. ऐसा क्यों था? वाई आर सम पीपल वेरी लकी, वाई आर सम पीपल वेरी अनलकी? तो ये जितने भी ऐसे क्वेश्चन थे मेरे माइंड में, हर एक क्वेश्चन का मुझे आंसर मिल गया ये वीडियो देखने के बाद. और मैंने डिसाइड किया कि अब से तो मैं अपने थॉट्स और अपने फीलिंग्स और बिलीव्स को पॉजिटिव करके ही रहूँगा. एंड आई विल प्रैक्टिस लॉ ऑफ अट्रैक्शन एवरी सिंगल डे. एंड आई स्टार्टेड डूइंग इट. यू नो मैंने अपने डिजायर लिस्ट लिखे, मैंने गोल्स लिखे. मतलब आई स्टार्टेड विद वेरी स्मॉल स्मॉल थिंग कि मैं बटरफ्लाई अट्रैक्ट करूँगा, मैं चॉकलेट अट्रैक्ट करूँगा, मैं अपना फेवरेट ब्रेकफास्ट अट्रैक्ट करूँगा, मैं एक जो माउंट आबू घूमने जाना है वो अट्रैक्ट करूँगा. तो मैंने ऐसे 10-15 चीज़ लिख दी जो मुझे लाइफ में अट्रैक्ट करनी थी 2 महीने के अंदर. And I started practicing. And once I started practicing within 15 days, I started seeing a lot of positive changes in me. Mera bolne ka tarika, mera, you know, dunya dekhne ka tarika,
वो सब धीरे धीरे चेंज हो रहा था. आई स्टार्टेड बिकमिंग वेरी पॉजिटिव पर्सन. मेरे फैमिली, मेरे फ्रेंड्स, मतलब एक दो महीने के बाद मुझे बोल रहे थे, मोहित तूने क्या चेंज किया, यू नो वी आर फीलिंग दैट यू हैव बिकम वेरी पॉजिटिव. और मैंने उनको बताया नहीं था कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन प्रैक्टिस करके जो मैंने डिजायर लिखे थे, मेरे गोल लिखे थे, मुझे किसी ने अनएक्सपेक्टेडली आके चॉकलेट दिया, मेरे मॉम ने मेरा फेवरेट ब्रेकफास्ट बनाया था संडे, मुझे अभी भी याद है. मेरे डैड ने आई थिंक एक महीने के बाद मेरे डैड ने बोला कि हम लोग सब फैमिली के साथ दो साल में कभी घूमने नहीं गए, तो चलो हम नेक्स्ट मंथ माउंट अबू जाके आते हैं. तो वो भी डिजायर मैनिफेस्ट हुआ था स्लोली एंड ग्रेजुअली. जो भी मैंने गोल्स सेट किए थे, जो भी मेरे डिजायर थे, एक एक करके सारे गोल्स मैनिफेस्ट हुए. एंड आई वॉज लाइक वाओ मैन, यू नो दिस इज अमेजिंग, बहुत अच्छी बात है. लॉ ऑफ अट्रैक्शन इज वेरी पावरफुल. सो जब छोटी छोटी चीजें हो रही थी तो मेरे को अंदर से ऑडियंस नहीं होता, तब तक हम इतना उसको ट्रस्ट नहीं करते. तो फिर लॉ ऑफ अट्रैक्शन इतना पावरफुल है तो कुछ बड़ा करते हैं ना, कुछ बड़ा अट्रैक्ट करते हैं. सो आई मेड अ डिजायर लिस्ट. मैंने, मेरे को याद है कॉलेज में मैंने दो चीज लिखी थी. एक चीज लिखी थी कि मुझे 80% लाना है फाइनल ईयर में, और दूसरा मैंने लिखा था कि मुझे वर्ल्ड की वन ऑफ द बेस्ट मल्टीनेशनल कंपनीज में ज्वाइन करना, जो सबसे बेस्ट टॉप 10 आईटी कंपनीज है, मुझे उसमें जॉब चाहिए. और 2010 में मैंने अपना इंजीनियरिंग कंप्लीट किया. एंड यू नो मैजिक हैपेंड, लाइक मेरा, मैं जितने भी अब तक ऐसा था कि मैं बहुत एवरेज स्टूडेंट था, कॉलेज में भी मुझे हर बार 60-65 मैक्सिमम 70% आए थे, वो कभी लाइफ में 70 से ज्यादा परसेंट नहीं आया था. तो मुझे अंदर वो डिजायर था, मुझे लाना है यार, एक बार तो जिंदगी में लाना है मुझे 80%, यू नो. तो मैंने फाइनल ईयर में ये गोल बनाया था. एंड जैसे हर साल में पढ़ता हूँ, हर सेमेस्टर में पढ़ते ऐसे ही मेहनत किया, पढ़ाई किया. और फाइनल ईयर में मुझे याद था हमको प्रोजेक्ट दिया था, सो वी हैड ओनली 2 सब्जेक्ट्स एंड वी हैड 1 प्रोजेक्ट टू डू. और प्रोजेक्ट में हमको 3 लोगों का ग्रुप बनाना था, तो हमारे क्लासरूम के अंदर ही हमने 3-3 लोगों का ग्रुप बनाया. एंड I was very lucky, or it was, you know, law of attraction that I attracted very good people with me. मेरे जो दोस्त थे जिसके साथ में मैं प्रोजेक्ट कर रहा था, so they were like one of the brightest students in our class. And because of that, and because of the hard work that I was doing, when the results came, I was surprised. जब हमारा रिजल्ट आया, मुझे याद है हम लोग सब लोग दोस्त मेरे घर पे आए थे, and we were, you know, partying and celebrating. And when the results came, I got 79.9%. And I was like, wow, man, you know, this is amazing. And फिर मैंने अपने दोस्तों को बताया कि मैं लॉ ऑफ अट्रैक्शन सीख रहा हूँ और फॉलो कर रहा हूँ. And you should also watch the secret movie, you know, it will definitely change your life. So yeah, this is one of the things that I wanted to share. And the second thing was about my dream job. हम सब कुछ ना कुछ करना चाहते हैं लाइफ में, राइट? आपका भी कोई गोल होगा कि मैं US जाके पढ़ूँ, या मुझे कनाडा जाना है, या मुझे अपना खुद का बिजनेस स्टार्ट करना है, मुझे अपना पैशन फॉलो करना है, मुझे यू नो एक ये कंपनी में, बड़ी कंपनी में, मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब करना है, मुझे खुद का घर चाहिए, खुद की गाड़ी चाहिए. हम सबके अंदर एक गोल्स होते हैं, हम सबके अंदर एक डिज़ायर होते हैं. हम किसी से इतना शेयर नहीं भी करते, यू नो बहुत लोग होते हैं वो शेयर करते हैं, बहुत लोग होते हैं वो शेयर नहीं भी करते. सो कमिंग टू दैट पार्ट, यू नो जैसे कॉलेज ख़त्म हुआ, everyone was going for MBA, क्योंकि उस टाइम पे रिसेशन था 2010 में, ज़्यादा कंपनीज नहीं आती थी. पारुल में भी बहुत कम कंपनीज आती थी, जैसे आस पास की GIDC थी, जो बड़ौदा की लोकल कंपनीज है वो थोड़ी बहुत आती थी हायरिंग करने. मल्टीनेशनल कंपनी ऐसी कोई कंपनी, एंड ट्रैक्शन वर्क्ड सो पावरफुली दैट विद इन 2 मंथ्स टाइम पीरियड, 2 महीने के अंदर, फॉर द फर्स्ट टाइम इन पारुल यूनिवर्सिटी देयर केम अ मल्टीनेशनल कंपनी कॉल्ड TCS. अगर आप देखोगे पारुल के हिस्ट्री में, फर्स्ट टाइम TCS 2010 में आया था. इट वॉज ऑफ कैंपस, दे इन्वाइटेड ऑल द स्टूडेंट्स फ्रॉम ऑल अराउंड बड़ौदा, सॉरी ऑल अराउंड गुजरात टू अप्लाई, यू नो. सो मुझे भी 2 महीने के बाद कॉल आया कि TCS आ रही है, एंड दे वॉन्ट IT पीपल, दे वॉन्ट कंप्यूटर पीपल, दे वॉन्ट इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन पीपल टू कम एंड गिव द इंटरव्यू. सो देर वॉज 3 राउंड्स, यू नो आई रिमेंबर, 3 राउंड थे. और पहला राउंड टेक्निकल, यू नो, एप्टीट्यूड टेस्ट था, जो ऑनलाइन टेस्ट रखा था, अगर आपने वो क्लियर किया तो सेकेंड राउंड था इंटरव्यू.
आपका टेक्निकल इंटरव्यू लेंगे और थर्ड राउंड था मैनेजरल इंटरव्यू, तो जो मैनेजर है वो आपका इंटरव्यू लेगी. सो आफ्टर ऑल द थ्री राउंड्स वर डन, बिकॉज आई वॉज फुल्ली प्रिपेयर्ड, मैं अपने आप को यही देखता था, आई यूज टू विजुअलाइज एवरी डे कि मैं मल्टीनेशनल कंपनी में काम कर रहा हूँ. मैं खुद के अंदर भी वो स्किल्स ऐड कर रहा था आखिरी दो तीन महीने में, बहुत कुछ सीखा मैंने दो तीन महीने में कॉलेज खत्म होने के बाद. एंड आई वॉज यू नो आई वॉज फुल्ली प्रिपेयर्ड फॉर द इंटरव्यू. तो जब इंटरव्यू का टाइम आया बहुत अच्छा गया. आई रिमेंबर कुछ 2500 लोग आए थे इंटरव्यू देने, अप्रॉक्सीमेटली 2500 पीपल. एंड आफ्टर ऑल द राउंड्स वर डन, आउट ऑफ 2500 पीपल दे सिलेक्टेड आई थिंक अराउंड 28 और 29 पीपल. एंड आउट ऑफ 29 पीपल देर वर 5 पीपल फ्रॉम पारुल इंस्टीट्यूट. 5 लोग थे, मुझे अभी भी याद है 5 लोग हम सिलेक्ट हुए थे, हमारा न्यूज़पेपर में भी नाम आया था. सो व्हेन यू नो व्हेन दिस हैपेंड, I was one of the 5 people who got selected in TCS. You know, that was my first dream job I manifested, and that day I can never forget. I remember I called my parents. सबको बहुत खुशी हुई, सब बहुत खुश थे. उस दिन हमने वापस से celebrate किया था, and it was an amazing journey. So I believe that if I can do it, even you guys can do it. I want you guys to watch the secret movie today itself. Okay. सो मैं आपको तीन चीज बता दूं, आपको मैं बता दूं कैसे हम अपने गोल्स को मैनिफेस्ट कर सकते हैं. सो वेरी सिंपल प्रोसेस, सो देयर इज 3-step प्रोसेस. अगर आप ये वीडियो देख रहे हो, आई वांट यू गाइस टू टेक अ पेन एंड पेपर एंड मेक अ नोट आउट ऑफ इट. ये जो चीज मैं आपको बता रहा हूँ इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड यू कैन यूज इट इन योर डे टू डे लाइफ. सो इफ यू आर वॉचिंग दिस वीडियो राइट नाउ लाइव, प्लीज टेक अ पेन एंड पेपर, और यू नो यू कैन ऑल्सो टेक अ नोट ऑन योर टैबलेट और मोबाइल, वेर एवर यू हैव यू नो प्लेसेस थिंग्स. There are 3 steps of creation. हमेशा याद रखना, आपको कोई भी ड्रीम मैनिफेस्ट करना है, अगर आपको कोई भी डिजायर है कि मेरे को ये नेगेटिव सिचुएशन से बाहर आना है, या मुझे अपना यू नो एग्जाम क्लियर करना है, मुझे अपना ड्रीम जॉब अचीव करना है, मुझे खुद का बिजनेस स्टार्ट करना है, जो भी हो, कोई भी ड्रीम हो आपका, मुझे हेल्दी एंड फिट बनना है, मुझे कोई अपने बॉडी को हील करना है, कोई रिलेशनशिप अच्छा करना है मेरे पेरेंट्स के साथ या किसी के साथ भी, कोई भी ड्रीम अगर आपको मैनिफेस्ट करना है, यू नीड टू फॉलो 3 simple steps. द फर्स्ट स्टेप इज टू आस्क. यू नीड टू बी वेरी क्लियर, आपको पता होना चाहिए एग्जैक्टली आपको क्या चाहिए लाइफ में. बहुत लोग यहाँ पे यू नो उनको यहाँ पे बहुत प्रॉब्लम होती है, उनको पता ही नहीं है लाइफ में क्या चाहिए. सो थिंक अबाउट इट, यू नो वॉट आर द थिंग्स दैट मेक्स यू हैप्पी. सो टूडे आई वॉन्ट यू टू सिट फॉर जस्ट 10-20 minutes. यू नो थोड़ा सा इंट्रोस्पेक्ट करो, खुद को पूछो कि मुझे क्या चाहिए लाइफ में, क्या अट्रैक्ट करना है, क्या मैनिफेस्ट करना है, मेरे ड्रीम्स क्या है. एंड स्टार्ट मेकिंग अ लिस्ट ऑफ ऑल द थिंग्स दैट यू वांट इन योर लाइफ. चाहे वो 10 चीज़ है 20 चीज़ है, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता. लेकिन हाँ, ऑलवेज राइट इन प्रेजेंट टेंस, बिकॉज यूनिवर्स आपको ये देखेगा कि आप किस चीज़ पर फोकस कर रहे हो. आप चाहे अच्छे इंसान हो या बुरे इंसान हो, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा. लेकिन अगर आप कुछ लिख रहे हो या कोई चीज़ के बारे में सोच रहे हो, universe is always listening and giving you what you are thinking. Universe always works at the frequency and vibration. So you have to write like, you know, I'm very happy that I have perfectly healthy and fit body. I'm exercising every day in the morning. I'm very happy that I have cleared my final year examination in Parul University with 80%. I'm very happy that I have got my dream job in यू नो बैंगलोर और मुंबई एंड वॉट एवर सिटी. तो आपके जो भी गोल्स है आपको प्रेजेंट टेंस में लिखना है विथ हैप्पी इमोशन, दैट आई एम वेरी हैप्पी दैट आई हैव गॉट दिस. आप हिंदी में लिखो, आप गुजराती में लिखो, आप कोई भी लैंग्वेज में लिख सकते हो, आप अपने मदर टंग में लिखो, दैट डजेंट मैटर. जो भी यू नो लैंग्वेज में आप कंफर्टेबल हो, आपको उस लैंग्वेज में लिखना है. ओके, सो दिस इज द नंबर 1 step, दैट इज आस्क वॉट यू वॉन्ट. एक बार आपने पूछ लिया, एक बार आपने लिख दिया आपको क्या एग्जैक्टली चाहिए, द सेकंड स्टेप इज आंसर. ये सेकंड स्टेप आपको नहीं लेना, ये यूनिवर्स करेगा. यूनिवर्स ऑलवेज आंसर्स टू योर डिजायर. यूनिवर्स हमेशा आपको देगा जो आपको चाहिए. तो यूनिवर्स आपको देने के लिए रेडी है. एवरीथिंग दैट यू वांट ऑलरेडी एग्जिस्ट ऑन दिस प्लैनेट. जैसे मैंने बोला ना, सारे टीवी चैनल्स अवेलेबल है, लेकिन आपको वही दिखेगा जो फ्रीक्वेंसी पे आप हो. तो द थर्ड स्टेप इज टू रिसीव. ये सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है और इसके लिए आपको डेली काम करना है. टू रिसीव मीन्स टू ब्रिंग योरसेल्फ इन द वाइब्रेशन ऑफ योर डिजायर. सो अगर मैं आपको पूछूं आपको कैसा लगेगा अगर आपको अपना ड्रीम जॉब मिल गया है, आपने बिजनेस स्टार्ट किया, अगर आप सक्सेसफुल बन गए हैं, आपको अपना रिलेशनशिप इंप्रूव कर लिया,
अगर आपके सारे गोल अचीव हो जाते तो आपको कैसा फील होगा? यू विल फील वेरी हैप्पी, राइट? यू विल फील वेरी जॉयफुल, यू विल फील वेरी एक्साइटेड इन लाइफ, राइट? सो व्हेन यू आर फीलिंग हैप्पी, जॉयफुल, एक्साइटेड, यू आर इन योर रिसीविंग वाइब्रेशन. वी कॉल इट वॉर्टेक्स. यू आर इन द वॉर्टेक्स वाइब्रेशन. दैट मीन्स अगर आप बहुत ही हैप्पी हो, एक्साइटेड हो, अगर आप डेली आंखें बंद करके इमेजिन करते हो कि यस, मेरे को अपना ड्रीम जॉब मिल गया, या यस, मेरा ये गोल मैनिफेस्ट हो गया है, देन इट विल बिकम वेरी इजी फॉर यू टू बी इन दैट रिसीविंग वाइब्रेशन. आपको एक्शंस भी लेने हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपको इमेजिन करना है, आपको पॉजिटिव एक्शन भी लेते रहना है. बट यू हैव टू फॉलो दिस थ्री स्टेप प्रोसेस, एंड इफ यू डू दिस, लॉ ऑफ अट्रैक्शन says that entire universe will help you to manifest your desires. So this is the three steps to follow, and if you follow these steps, you will definitely manifest your desire. There are a lot of things that you need to understand, because aaj main aur bhi aapko cheeze sikhaunga, but before that, you know, let me go to the next session, that is success stories. So after, you know, coming back to my success story, jaise jab mereko TCS mein job mila, I was sent to Bangalore for the training. So TCS में ऐसा है, आपको पहले 4 महीने training देते हैं, फिर आपको projects देते हैं. तो जब हमारा training period चल रहा था, हमको option दिया था कि आपको कौन से city में जाना है. They gave us 5 options like Delhi, Mumbai, Kolkata, Bangalore and Chennai. तो उस time पे मुझे एक चीज़ पता चली थी, that Apple is a part of TCS. Apple का project पूरा TCS handle करता है. And I was a huge fan of Apple. मैं Apple का बहुत बड़ा फैन था. मेरे को मतलब मैं तभी ऐसे ही सोच रहा था, यार काश मैं अमीर हो जाऊंगा, फिर मैं अपना iPhone लूंगा, मैं अपना लैपटॉप लूंगा. You know, I was that crazy about Apple. तो जब मुझे पता चला अरे Apple तो प्रोजेक्ट TCS के पास है, I was so happy. और मैंने डिसाइड किया, और मैंने उसी दिन मैंने अपना डिजायर लिखा कि मुझे Apple में ही काम करना है. I want to work with Apple. So I asked my teachers कि Apple का प्रोजेक्ट कहाँ पे है, और उन्होंने बताया कि you know, एप्पल का प्रोजेक्ट दिल्ली में है, दिल्ली NCR में. सो मैंने दिल्ली सिलेक्ट किया. हम लोग कुछ 56-57 स्टूडेंट्स थे जिन्होंने दिल्ली सिलेक्ट किया था. एंड जब हम लोग दिल्ली गए, हमारा मुझे याद है हमको गुड़गांव ऑफिस में बुलाया था फर्स्ट टाइम, एंड द RMG केम. RMG इज अ पर्सन हु एलोकेट्स द प्रोजेक्ट टू द एम्प्लॉइज. सो वी वर अ न्यू एम्प्लॉय, इट वॉज अवर फर्स्ट डे, एंड हमको बोला आप मीटिंग रूम में बैठो, मैं आती हूँ प्रोजेक्ट्स एलोकेट करने. और हम लोग सब मीटिंग रूम में बैठे थे. वो आई, शी आई स्टिल रिमेंबर द नेम गुंजन हांडा. सो गुंजन केम विद द लिस्ट, और उनके पास पूरा लिस्ट प्रिपेयर था, एंड शी स्टार्टेड सेइंग नेम, यू नो, नेम, दिस इज योर प्रोजेक्ट एंड दिस इज योर मैनेजर, प्लीज मीट योर मैनेजर टुडे एंड यू हैव टू ज्वाइन फ्रॉम टुमारो. सो एक एक करके सबका नाम लेना शुरू किया, एंड एंड में कुछ 5-10 लोग थे, तब उन्होंने मेरा नाम लिया, यू नो, मोहित तहलियानी, योर प्रोजेक्ट नेम इज एप्पल, and meet your manager Manoj sir. And I was like, wow man, you know, this is amazing. Pure India mein Apple mein sirf ek hi vacancy thi, and I got that project, you know, I got that, and that was like one of the biggest, you know, most happiest day of my life. And मैंने अपने सारे यू नो एप्पल एम्प्लॉयज़ के साथ सीक्रेट शेयर किया. मैंने सबके साथ, मतलब मैं जहाँ पे भी जाता हूँ सबके साथ लॉ ऑफ अट्रैक्शन शेयर करता हूँ, सबके साथ सीक्रेट शेयर करता हूँ, बिकॉज आई वॉन्ट कि अगर ये नॉलेज अवेलेबल है तो मैं चाहता हूँ हर एक इंसान इसको यूज़ करे और हर एक इंसान लाइफ में हैप्पी रहे और पॉजिटिव रहे. सो यू नो दिस इज़ वॉट आई शुड डू. मैं 2 साल मैंने एप्पल में जॉब किया. माई पेरेंट्स वर वेरी हैप्पी कि मेरे बेटे को एप्पल जैसी कंपनी, जो इट वॉज लाइक वन ऑफ द बेस्ट कंपनीज इन द वर्ल्ड, ऐसी कंपनी में जॉब मिली है. एंड यू नो इट वॉज अ ड्रीम जॉब, यू नो, इट वॉज अमेजिंग. सो आई यूज टू, यू नो, आई यूज टू कम्प्लीट माई वर्क इन 5 आवर्स. आई स्टिल रिमेंबर मैं 5 घंटे में सारा काम खत्म करता था, और बाकी 4 घंटे भी लोगों को लॉ ऑफ अट्रैक्शन सिखाते रहता था, और मैं लोगों की काउंसलिंग भी लेता था. और लोग मुझे बोलते थे, मोहित यार तूने तो हमारी लाइफ चेंज कर दी, यू नो, यू शुड बिकम अ लॉ ऑफ अट्रैक्शन कोच और समथिंग लाइक दैट. क्योंकि ऐसा कुछ था ही नहीं उस टाइम पे, लॉ ऑफ अट्रैक्शन कोच जैसा कुछ है ही नहीं. सो मैंने अपनी पहली बुक लिखी. मेरा एक और ड्रीम था कि मेरी बुक इंटरनेशनली पब्लिश हो. सो आई रोट अ बुक इन 2012 एंड इट गॉट पब्लिश इंटरनेशनली. द नेम ऑफ द बुक इज लिविंग द सीक्रेट. यू कैन जस्ट गो टू अमेजोन एंड ऑल्सो बाय द किंडल एडिशन. सो ये ड्रीम भी मेरा मैनिफेस्ट हुआ. सो जब मैं लोगों की हेल्प करता था, जब मुझे यू नो लोग बोलते थे, मोहित तूने तो मेरी लाइफ चेंज कर दी, थैंक यू सो मच, उस चीज़ से मुझे बहुत खुशी मिलती थी. और मुझे तब पता चला कि ये तो मेरा पैशन है, यू नो, ये चीज़ करने के लिए मैं आई एम बॉर्न टू डू दिस, यू नो, आई लव डूइंग दिस. मैं अगर दिन में 12 घंटे भी ये चीज़ करूँगा तो मुझे बहुत मजा आएगा, यू नो, ये
है, मुझे अपना पैशन लगता है। सो आई डिसाइडेड टू क्विट। अगर आप अपने ड्रीम्स को फॉलो कर रहे हो, कि जब मैंने अपने पेरेंट्स को बताया तो उन्होंने मुझे सपोर्ट नहीं किया, उन्होंने बोला इतनी अच्छी जॉब बहुत ही किस्मत वालों को मिलती है, तेरे को मिली है, देखो तू कैसे इसको छोड़ सकता है, यू नो ऐसे है। सो आई वॉज इट टुक मी लाइक 6 months टू कन्विंस देम, बट या आई लेफ्ट माई जॉब, आई केम बैक टू गुजरात इन 2014 एंड दैट वॉज द सेकेंड टाइम, यू नो द सेकेंड थिंग आई वुड से, सेकेंड लाइफ चेंजिंग ईयर ऑफ माई लाइफ। सो 2014 में एक ऐसा इंसिडेंट हुआ जिसने मेरी लाइफ चेंज कर दी। आई वॉज गोइंग फ्रॉम गांधीधाम टू अहमदाबाद। मेरे मेरी ग्रैंड मदर, मेरी नानी है, उनको हार्ट अटैक आया था और उनको हम एम्बुलेंस में लेके जा रहे थे फ्रॉम गांधीधाम टू अहमदाबाद। एंड आई रिमेंबर दैट वी वर इन द फ्रंट, हम लोग आगे कार में जा रहे थे, मेरे अंकल ड्राइव कर रहे थे, आगे मैं था, मेरे पीछे हमारे पीछे मेरे मॉम डैड बैठे थे, हम लोग चार लोग कार में जा रहे थे एंड पीछे से एम्बुलेंस आ रही थी। सो वी वर टेकिंग माई नानी फ्रॉम गांधीधाम टू अहमदाबाद इन ICU बिकॉज उनका ऑपरेशन करना था, उनको हार्ट अटैक आया था। एंड गांधीधाम में कोई ऐसी ज़्यादा यू नो फैसिलिटीज नहीं है अभी भी जिससे वो एंजियोप्लास्टी और एंजियोग्राफी कर सके। सो इट वॉज 5th of March 2014 विच चेंज माई लाइफ कम्प्लीटली। वैन वी वर गोइंग फ्रॉम गांधीधाम टू अहमदाबाद, वी मेट विथ एन एक्सीडेंट एंड इन दैट एक्सीडेंट I don't know how, but I was very lucky that I survived it. And the biggest loss that I had was I lost my mom in that accident. And that was the most difficult year of my life because mere ghar mein I was the most closest to my mom. Mere mom, she was like my mother was my best friend. Main unse sab kuch share karta tha. And when I saw my mom die in front of my eyes, it was the most difficult and the most challenging time because मुझे पता ही नहीं चला था मैं क्या करूँ लाइफ में आगे। I had no clue कि why this happened, you know, I was always thinking, क्योंकि मैंने ये चीज़ सीखी थी कि हर एक चीज़ में कुछ ना कुछ आपको सीखना है, you have to learn your lessons and every situation में कुछ ना कुछ पॉजिटिव चीज़ें होती है। I had multiple fractures in my left hand. मुझे भी हॉस्पिटल लेके गए, 2 महीने डॉक्टर ने बोला बेड रेस्ट करना है आपको, आपका हाथ ठीक होते होते 2 महीने लगेंगे। 2 महीने जो मैंने टाइम स्पेंड किया, इट वॉज वेरी डिफिकल्ट, बट येस आई अगेन स्टार्टेड फॉलोइंग लॉ ऑफ अट्रैक्शन, आई अगेन स्टार्टेड रीडिंग द सीक्रेट, वॉचिंग द सीक्रेट। एंड मैं अपने आप को यही सवाल पूछता था कि मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ, ये सिचुएशन में मुझे क्या सीखने मिलता है, यू नो। सो ऑलवेज रिमेंबर दैट एवरी सिचुएशन टीचेस यू समथिंग। A good situation will teach you something, a bad situation will teach you something. But आपके life में जो भी कुछ होता है, कोई भी accident नहीं होता है, everything happens for a reason. And after few months, 2-3 महीने के अंदर मैंने realize किया कि मैंने एक बहुत ही important lesson सीखा है life में, that life is unpredictable, it is too short, you never know which is the last day of your life. कुछ लोग 100 साल भी जीते, कुछ लोग 20 साल भी जीते, कुछ लोग 40 साल भी जिएंगे, you don't know which is the last day of your life. But imagine, what if today is the last day of your life? You never know. Every single day, on an average, 10 lakh people are dying on this planet every single day. You never know today is the last day of your life or not. Life is very precious. So start living every single day of your life to the fullest. ये चीज़ जब मैंने सीखी कि हर एक दिन बहुत ही special है, हर एक दिन बहुत ही important है, मैंने बहुत सारे लोगों से मैं दूर हो गया, क्योंकि मुझे लगता था मैं बहुत टाइम वेस्ट कर रहा था मैं नेगेटिव लोगों के साथ। मैंने अपने लाइफ में जितने भी नेगेटिव लोग थे उन सबसे मैं दूर हो गया। आई स्टार्टेड डूइंग वॉट एवर मेक्स मी हैप्पी, आई स्टार्टेड लिविंग एवरी सिंगल डे ऑफ माई लाइफ टू द फुलेस्ट लाइक इट इज द लास्ट डे। एंड मैंने ये सोचा कि मुझे सेकंड लाइफ मिली है ना, मुझे मैं बहुत लकी हूँ कि मुझे ऐसा सेकंड चांस मिला है कि मैं वो एक्सीडेंट में बच गया, क्योंकि एक्सीडेंट जहाँ पे हुआ तो आई वॉज द फर्स्ट इम्पैक्ट, I was the one who was supposed to die, but it's a miracle that I was alive. और ये मुझे second life मिली है, तो I want to make the most out of it. तो उस दिन, जिस दिन मुझे ये चीज़ realize हुई, मैंने सोचा आज के बाद मैं एक दिन भी अपना waste नहीं करूँगा, या मैं एक घंटा भी waste नहीं करूँगा कोई भी negative चीज़ सोच के या किसी से भी लड़ाई झगड़ा करके। I want to live my life to the fullest. मैं हर एक दिन को enjoy करता हूँ, मैं हर एक दिन को पॉजिटिवली जीता हूँ, मैं हर एक दिन
ऐसे ही लोगों के साथ रहता हूँ जो मुझे खुशी मिलती है, जो मुझे प्यार करते हैं, यू नो, पीपल हु लव मी एंड सपोर्ट मी. सो आई मेड लॉट ऑफ चेंजेस. मैंने अपना पैशन फॉलो करना शुरू किया. आई स्टार्टेड माइंड बॉडी एंड सोल स्कूल बिकॉज ऑफ दिस रीजन, क्योंकि मैं चाहता पैशनेटली जीव. मुझे पता था मेरा पैशन है लोगों को हेल्प करना, लोगों को अवेयर करना लॉ ऑफ अट्रैक्शन क्या है, उससे आपकी लाइफ कैसे चेंज हो सकती है. एंड दिस इज वॉट आई डिड. सो बिफोर आई यू नो गो टू द नेक्स्ट सेशन, आई वुड लाइक टू से दैट इन द लास्ट 5 years, जब से मैंने फॉलो करना शुरू किया, जब से माइंड बॉडी एंड सोल शुरू किया है, हमने 15,000 से भी ज़्यादा लोगों को हेल्प किया है टू अचीव दैट गोल्स इन लाइफ. मैंने खुद के जो गोल्स थे, खुद के जो डिज़ायर थे, वो भी मैनिफेस्ट किए हैं. जैसे मैंने, मेरा ड्रीम था मेरे को खुद की गाड़ी चाहिए, वो मैंने एट द एज ऑफ 24 मैंने मैनिफेस्ट कर लिया है. मेरा ड्रीम था कि मेरी खुद की ऑफिस हो, आई बॉट माई ऑफिस व्हेन आई वाज 25. मेरा खुद का ड्रीम था कि मुझे, यू नो, आई वॉन्ट टू हैव माई ओन हाउस, आई वॉन्ट टू हैव माई ओन पेंट हाउस. आई बॉट माई ओन पेंट हाउस इन बड़ोडा एट द एज ऑफ 28, जस्ट 2.5 years बैक. So I feel that if you come as a Parul student and employee, it is a dream bada nahi hai. Kyunki mujhe pata hai that if we believe, if we think, believe and receive, then we can achieve all our goals in life. So I have manifested a lot of my goals in life. I go on vacation every single month. Abhi lockdown ke baad wo band ho gaya, lekin ha, pure saal mein at least 10-12 vacation pe jata hu. I follow my passion every single day. Every day when I wake up, I say thank you so much God that I'm alive today. I'm going to follow my passion. I'm going to follow my happiness, and I'm going to help as many people as possible today. So I have achieved almost all my goals and dreams in my life till the age of 28 and 29. 28 साल के एज में मेरे पास खुद का गाड़ी था, घर था, ऑफिस था. लास्ट ईयर आई गॉट मैरिड एंड वॉज ऑल्सो यू नो ड्रीम वेडिंग. बहुत लोग सोचते हैं कि मेरे को गोवा में बीच वेडिंग करना है, एंड मेरा भी एक ड्रीम था कि मैं शादी करूंगा तो मैं बीच पे ही करूंगा और गोवा में ही करूंगा. सो वो ड्रीम भी मैनिफेस्ट हुआ. आई अट्रैक्टेड माई सोलमेट, आई अट्रैक्टेड माई लाइफ पार्टनर द वे आई वॉन्ट. जो भी मैं क्वालिटीज चाहता था मैं अपने लाइफ पार्टनर में, मैंने वो भी अट्रैक्ट किया. और लास्ट ईयर 14th February वैलेंटाइंस डे पे I got married in Goa, and that was a dream come true once again. So, jitne bhi dreams se, I think I have manifested all my dreams in life till the age of 29-30. And now I have only one dream that I want to, you know, help millions of people to understand about how law of attraction works and how you can live a happy and positive life. So, to all the college, you know, Parul students and faculties, टुडे आई एम गोइंग टू शेयर विथ यू 3 practices. ये 3 practice आप आज से ही शुरू कर सकते हो या कल से शुरू कर सकते हो, और ये 3 practice आपको बहुत हेल्प करने वाला है लाइफ में. तो आई कॉल इट एज अ मॉर्निंग रिचुअल. यू नो मॉर्निंग रिचुअल मतलब जो पहले 1 घंटा जो होता है पूरे दिन का, वो जो बहुत ही पावरफुल होता है. बहुत लोगों को पता नहीं है ये चीज़, तो मैं आपको बता दूँ, आप पहले 1 घंटे में जो फील करते हो, जो सोचते हो, उससे आपका पूरा दिन ऑलरेडी डिसाइड हो चुका होता है कि क्या होने वाला है. So what I teach my students is that start your day with morning ritual. अपना एक morning ritual बना दो. जैसे morning में उठ के सबसे पहले आप thank you बोलो, gratitude practice करो. जितनी भी चीज़ आपके पास है life में उसके लिए thank you बोलो और उसको feel करो. Feel करना बहुत important है. Gratitude मतलब thank you बोलना और उसको feel करना. आपको भगवान ने इतना कुछ दिया है. यू नो हम लोग सिर्फ कंप्लेन करते हैं, मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास वो नहीं है, मेरे पास ऐसा नहीं है, और हम अपने आप को कंपेयर करते रहते हैं दूसरे लोगों से. लेकिन अगर आप देखो आपके पास कितना कुछ है, आज से शुरू करो, यू नो, या कल से शुरू करो, आपको पता चलेगा. जब आप लिखोगे डेली 10 चीज़ें लिखो, थैंक यू सो मच गॉड दैट आई एम अलाइव, यू नो, आई हैव वन मोर डे टू लिव. मैं जब अपने दिन की शुरुआत करता हूँ मैं ऐसे ही करता हूँ. थैंक यू सो मच फॉर दिस वंडरफुल AC विच मेक्स माई रूम कूल. थैंक यू सो मच फॉर द कम्फर्टेबल बेड आई हैव टू स्लीप. थैंक यू सो मच फॉर दिस वंडरफुल गार्डन दैट आई हैव. थैंक यू सो मच फॉर द सन विच गिव्स अस, यू नो, हीट एनर्जी एंड लाइट एनर्जी. इतनी छोटी छोटी चीज़ में जब ब्रश करता हूँ अपने, यू नो, ब्रश जिसने इन्वेंट किया उसको भी थैंक यू बोलता हूँ, जो मैन्युफैक्चरर है उसको भी थैंक यू बोलता हूँ, और मेरे टीथ इतने, यू नो, अच्छे हेल्दी है उसके लिए भी थैंक यू बोलता हूँ. अपने हर एक बॉडी पार्ट के लिए थैंक यू बोलता हूँ, अपने आईज के लिए, अपने हैंड्स के लिए, अपने लेग्स के लिए. हमारे पास इतनी सारी चीज़ें दी है भगवान ने, अगर हम सिर्फ उसके लिए थैंक यू बोलेंगे ना, दैट पावर ऑफ ग्रेटिट्यूड विल इंक्रीज मोर पॉजिटिव थिंग्स इन योर लाइफ. 11 साल से मैं ये प्रैक्टिस कर रहा हूँ और ये प्रैक्टिस ने मेरी लाइफ चेंज कर दी है.
एंड आई वुड से दैट आप कोई भी चीज के लिए थैंक यू फील करोगे एवरी सिंगल डे, वो आपके लाइफ में और अट्रैक्ट होना शुरू हो जाएगी. लेकिन उसका ऑपोजिट भी है, अगर आप कोई भी चीज के लिए कंप्लेन करोगे ना तो भी वो चीज आपके लाइफ में ज्यादा आएगी. सो हमेशा कंप्लेन मत करो और ग्रेटिट्यूड फील करो, थैंक यू बोलो. और ये चीज मॉर्निंग में करो, सुबह उठते ही पहले एक घंटे में करो. सेकंड एक्टिविटी दैट आई वांट एवरीवन टू स्टार्ट डूइंग इज मेडिटेशन. सो आप कोई भी तरीके से मेडिटेशन करो, लेकिन एटलीस्ट सुबह को 10 से 15 मिनट आप मेडिटेशन करो. इट विल मेक यू फील मोर पीसफुल, इट विल मेक योर माइंड मोर फोकस्ड. अगर आप पढ़ाई में फोकस करना चाहते हो या जॉब में करना चाहते हो तो मेडिटेशन हैज मोर देन 75 बेनिफिट्स. यू नो इफ आई गेट दिस अपॉर्चुनिटी आई विल शेयर विद द ब्लॉग, इसमें 75 से भी ज्यादा बेनिफिट्स पता है मेडिटेशन के. एंड मेरे को जब ये चीज पता चली कि इतने सारे बेनिफिट्स है, आई एम डूइंग मेडिटेशन फ्रॉम द लास्ट 7 to 8 years एंड इट्स बीन अमेजिंग. मेरे को पहले बहुत गुस्सा आता था, वो पूरा खत्म हो गया. पीपल से मोहित यू आर द मोस्ट कूल काम एंड पॉजिटिव पर्सन वी नो, तुमको मैंने कभी गुस्सा करते हुए देखा ही नहीं लोगों ने मुझे 5-7 साल में. तो दैट इज वन ऑफ द बेनिफिट्स. इंट्यूशन पावर, आपका सिक्स सेंस वो बहुत ही पावरफुल हो जाता है. आपको पता चल जाता है कि आपको लाइफ में क्या करना है, क्या सही है क्या गलत है. ऐसे और भी बहुत सारे हीलिंग पावर्स और वो सब चीज़ें एक्टिवेट होती है जब आप मेडिटेशन करते हो ऑन रेगुलर बेसिस. तो मेडिटेशन ऐसी चीज है जो आपको सुबह में एक घंटे के पहले करनी चाहिए, फर्स्ट 1 आवर ऑफ द डे. एंड जैसे मैं बोलता हूँ, स्टार्ट योर डे विथ हैप्पीनेस एंड एक्साइटमेंट. तो कोई भी एक एक्टिविटी करो, जैसे आप एक्सरसाइज करो या डांस करो या म्यूजिक सुनो, जो चीज़ आपको एक्साइटमेंट देता है, जो चीज़ से आपको बहुत खुशी मिलती है. सो आई सिट इन द गार्डन एवरी डे इन द मॉर्निंग, आई प्रैक्टिस ग्रेटिट्यूड, आई प्रैक्टिस मेडिटेशन, आई लिसन टू म्यूजिक. देखो ये 3-4 चीज़ों से बहुत खुशी मिलती है. अगर आपको डांस करना है तो आप डांस कर सकते हो, लेकिन अगर आप एक घंटा मॉर्निंग में, शुरुआत का जो पहला एक घंटा, अगर उसमें आप ये सब चीज़ें करते हो, आपका मूड बहुत अच्छा है, आप बहुत खुश हो, आप बहुत पॉजिटिव हो, तो आपका पूरा दिन अच्छा जाएगा. आपको एक दिन में भी रिजल्ट मिलेगा, शायद आपको एक हफ्ते प्रैक्टिस करने के बाद भी मिलेगा, लेकिन सबको एक हफ्ते के अंदर बहुत ही पॉजिटिव चेंजेस दिखना शुरू हो जाएंगे. तो आई वॉन्ट ऑल ऑफ यू गाइज टू ट्राई इट आउट एंड यू नो टेल मी हाउ डिड यू फील. सो कमिंग टू माई वर्कशॉप, जैसे मैंने माइंड बॉडी एंड सोल स्टार्ट किया, आई स्टार्टेड कंडक्टिंग ऑनलाइन वर्कशॉप. मैंने सोचा कि लाइव वर्कशॉप कंडक्ट करने से अच्छा ऑनलाइन है, बिकॉज मैं ऑनलाइन वर्कशॉप जब कंडक्ट करूँगा तो मैं पूरे वर्ल्ड में लोगों को हेल्प कर सकता हूँ. और जो मैं वर्कशॉप्स कंडक्ट करता हूँ उसमें मैं सिखाता कम हूँ लेकिन प्रैक्टिस करवाता हूँ, क्योंकि नोटिस मैंने एक चीज़ किया एंड आई बिलीव दैट यू नो जो भी वीडियोस आप देखते हो या बुक्स पढ़ते हो, आपको नॉलेज मिलता है लेकिन आपकी लाइफ चेंज नहीं होती है उस नॉलेज से. अगर आपको आपकी लाइफ चेंज करनी है, देन यू हैव टू इम्प्लीमेंट द नॉलेज इन योर लाइफ, यू हैव टू प्रैक्टिस ऑन डेली बेसिस, तभी आपकी लाइफ चेंज होगी. सो प्रैक्टिसिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो आई हैव डिजाइंड वर्कशॉप्स लाइक 7 डेज वर्कशॉप, 31 डेज वर्कशॉप, 1 ईयर वर्कशॉप, जिसमें मैं अपने स्टूडेंट्स को डेली प्रैक्टिस करवाता हूँ और उनको बहुत मजा आता है, उनको बहुत पॉजिटिव फील होता है, उनको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है. एंड टुडे आई वांट टू शेयर सम ऑफ द सक्सेस स्टोरीज दैट माइट इंस्पायर यू ऑफ माई स्टूडेंट. सो एक मेरा स्टूडेंट है गौरव. सो गौरव वॉज एन इंजीनियर, मास्टर डिग्री किया था, लेकिन उसको जॉब में बहुत ही कम. उन्होंने बोला कि सर मुझे प्लीज हेल्प करो, आई वांट टू यू नो मेक मोर मनी, आई डिजर्व, बिकॉज मैंने इंजीनियरिंग किया है, मैंने मास्टर डिग्री की है लेकिन मुझे सैलरी नहीं मिल रही है. सो उन्होंने मेरा वर्कशॉप ज्वाइन किया और जब 31 डेज का वर्कशॉप ज्वाइन करने के थ्रू जब मैं प्रैक्टिस उनको बताई, ही बिकेम वेरी हैप्पी एंड पॉजिटिव. उन्होंने अपना गोल लिखा था कि मुझे सैलरी हाइक मिलेगा 100%, मेरी सैलरी डबल हो जाएगी 40,000 रुपीज. तो जब वो प्रैक्टिस करते थे, मैंने उनको डेली अलग अलग प्रैक्टिसेस देता था, उनको बहुत मजा आती थी. एक महीने के बाद उन्होंने मेरे को गुड न्यूज़ दिया, उन्होंने मेरे को एक्चुअली कॉल करके गुड न्यूज़ दिया कि सर यू वोंट बिलीव व्हाट हैपेंड, मुझे एक नई जॉब का यू नो मुझे एक इनविटेशन आया था, मैंने इंटरव्यू दिया एंड आई गॉट सिलेक्टेड एंड दैट मल्टीनेशनल कंपनी इज गिविंग मी 80,000 सैलरी, 80,000 पर मंथ. एंड ही वॉज लाइक वाओ मैन, यू नो दिस इज मिरेकल. इतना हाइक तो मैंने किसी को भी अपने लाइफ में नहीं देखा, इतना बड़ा हाइक मिलते हुए. सो यू नो दिस इज द पावर ऑफ लॉ ऑफ अट्रैक्शन. द सेकेंड सक्सेस स्टोरी इज ऑफ प्रीतम वालवी. तो प्रीतम पुणे से है, महाराष्ट्र से है, एंड उसका वो जब जॉब करी थी उसको अपने जॉब में मजा नहीं आ रहा था, तो उसने सोचा
लेट मी ट्राई फॉर अ गवर्नमेंट जॉब. तो गवर्नमेंट जॉब उसको पहले से ही मतलब उसका ड्रीम था बचपन से कि मैं गवर्नमेंट में जाऊंगी, मैं गवर्नमेंट जॉब करूंगी, आई विल मेक अ डिफरेंस इन लाइफ ऑफ पीपल. सो उन्होंने एक बार एग्जाम दिया वो फेल हो गए, उन्होंने दो बार एग्जाम दिया वो फेल हुए, उन्होंने तीन बार एग्जाम दिया वो फेल हुए. सो शी वॉज वेरी सैड एंड डिप्रेस्ड, यू नो कि ऐसा क्यों हो रहा है, मैं मेहनत कर रही हूँ. सो शी ईमेल्ड मी वन डे कि सर मेरा ड्रीम है कि मेरे को गवर्नमेंट जॉब में, यू नो, मुझे गवर्नमेंट के लिए काम करना है और मैं चाहती हूँ कि मैं अपने लोगों के लिए कुछ कर पाऊँ, आई शुड हेल्प पीपल. सो आई सेड ओके, यू नो इट इज़ पॉसिबल, यू आर द क्रिएटर ऑफ योर लाइफ, यू कैन मैनिफेस्ट योर ड्रीम्स. सो आई टोल्ड हर टू जॉइन माई 31 days वर्कशॉप. सो वंस शी ज्वाइन द वर्कशॉप शी वॉज वेरी हैप्पी एंड पॉजिटिव, एंड डेली जो अलग अलग हम प्रैक्टिस करवाते हैं ना उससे उसको काफ़ी अच्छा पॉजिटिव रिजल्ट दिखना शुरू हो गया. शी यू नो शी सेड आफ्टर फ्यू डेज, सर आई एम द हैप्पीएस्ट पर्सन ऑफ द वर्ल्ड, यू नो आई एम वेरी पॉजिटिव नाउ डेज एंड आई बिलीव दैट आई विल गेट माई ड्रीम जॉब. सो अंदर से वो कॉन्फिडेंस आ गया वापस. एंड नेक्स्ट टाइम जब उन्होंने एग्जाम दी, मे बी आई थिंक 2-3 महीने के बाद उन्होंने वापस से एग्जाम दिया, एंड शी वॉज सो हैप्पी, शी मैसेज मी सर आई गॉट माई ड्रीम जॉब, मैंने इंटरव्यू क्लियर कर दिया, मैंने सब कुछ क्लियर कर दिया, एंड करंटली शी इज़ वर्किंग विद द गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर के साथ काम करती है, उनकी ऑफिस में काम करती है. यू नो दिस इज अमेजिंग सक्सेस स्टोरी. सो दिस इज द पावर ऑफ लॉ ऑफ अट्रैक्शन. एंड द फाइनल सक्सेस स्टोरी दैट आई वॉन्ट टू शेयर इज ऑफ डॉक्टर सुथन थिरक कनन. ही इज अ मेडिकल डॉक्टर करंटली, ही इज अ टीचर एज वेल in one of the most most amazing universities of Hyderabad. He is from Chennai. So wo jab mere se contact mein aaye the 2 saal pehle, unhone bola tha ki main Chennai mein rehta hu, main Chennai mein padha raha hu, I am a professor, I am a medical professor, but mujhe maza nahi aa rahi, mujhe you know koi aur aisi job kahi mujhe, kyunki yahan pe main din mein 12 12 ghante kaam karta hu, mujhe mere liye time nahi mil raha hai. So I told what do you want, so unhone bola ki mera aisa goal hai, desire है कि मैं ऐसी कॉलेज में काम करूं जिसमें मेरे को सिर्फ दिन में 6-7 घंटे काम करने पड़े बस, उसके बाद मैं चाहता हूं कि मैं खुद के लिए काम करूं, मैं अलग से यू नो पार्ट टाइम अपना बिजनेस करूं. सो आई सेड ओके, जॉइन माय वर्कशॉप, आई विल टीच यू हाउ टू डू. तो मैंने उनको सिखाना शुरू किया, उनको 1 month के अंदर काफ़ी पॉजिटिव चेंजेस आना शुरू हो गए और उन्होंने मेरा 365 days का भी प्रोग्राम ज्वाइन किया. एंड आफ्टर ही स्टार्टेड लर्निंग एंड प्रैक्टिसिंग व्हाट आई स्टार्टेड टीचिंग हिम, 2 महीने के अंदर उन्होंने मेरे को कॉल किया कि मुझे हैदराबाद के कॉलेज में से इंटरव्यू का ऑफर आया है, सो यू नो प्लीज़ टेल मी हाउ टू क्रैक द इंटरव्यू, प्लीज़ मुझे बताओ कि मैं कैसे प्रिपेयर होके जाऊँ. सो आई टोल्ड हिम फ्यू एक्टिविटीज़, आई टोल्ड हिम फ्यू प्रैक्टिसेस टू डू, और जैसे ही वो किया, उन्होंने इंटरव्यू दिया, ही गॉट सिलेक्टेड एंड ही कॉल्ड मी एंड ही सेड मोहित यू नो आई विल गिफ्ट यू वॉट एवर यू वॉन्ट, यू नो आई गॉट माई ड्रीम जॉब, ये जॉब मेरा परफेक्ट ऐसा ही जॉब था है जो मुझे चाहिए था, मुझे सिर्फ दिन में 5-6 घंटे काम करना है और मैं खुद का साइड बिजनेस भी स्टार्ट कर रहा हूँ, एंड यू नो आई एम द मोस्ट हैप्पीएस्ट पर्सन इन द वर्ल्ड. सो आई वॉन्ट टू से दैट यू नो आई वॉन्ट टू से दिस टू ऑल ऑफ यू हु आर वॉचिंग दिस वीडियो, हु आर वॉचिंग मी लाइव, दैट आपका कोई भी ड्रीम हो, यू कैन अचीव दोज ड्रीम्स इन लाइफ बिकॉज यू आर द क्रिएटर ऑफ योर ओन डेस्टिनी. सो बिफोर वी एंड दिस वेबिनार, देर आर सम FAQs that a lot of people ask me. मैं बहुत ही स्कूल कॉलेजेस में कॉर्पोरेट्स में जाता हूँ तो मेरे को काफ़ी लोग सवाल पूछते हैं, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन होते हैं, तो मैंने 5 common questions का लिस्ट बनाया है. आई वॉन्ट टू यू नो आंसर टू यू ऑल दिस क्वेश्चन, क्योंकि आपके माइंड में भी ऐसे कुछ सवाल होंगे. टिल द टाइम दैट आई एम गिविंग दिस वेबिनार, आई वॉन्ट यू टू ऑल्सो मेक अ लिस्ट ऑफ एनी क्वेश्चन. अगर आपके माइंड में कोई क्वेश्चन है, यू कैन मेक द लिस्ट ऑफ क्वेश्चन एंड यू कैन ऑल्सो ईमेल डॉक्टर अश्विन. सो कमिंग टू द फर्स्ट FAQ, why do bad things happen to good people? बहुत लोग मुझे पूछते हैं कि मोहित अच्छे लोगों के साथ बुरा क्यों होता है. हम लोग देखते हैं हमारे आसपास, हमारे खुद के घर में बहुत लोगों को लगता हो यार मैं इतना अच्छा इंसान हूँ लेकिन मेरे साथ क्यों हर बार खराब होता है, राइट? सो लेट मी टेल यू वन थिंग अबाउट लॉ ऑफ अट्रैक्शन. लॉ ऑफ अट्रैक्शन ये नहीं देखेगा कि आप अच्छे इंसान हो या आप बुरे इंसान हो. अगर आप बहुत अच्छे इंसान भी हो, बट लॉ ऑफ अट्रैक्शन विल give you those experiences which are matching your. So मैं अपनी mom की story share करता हूँ. I feel that my mother was one of the best mothers in the world. इससे अच्छी mom तो मुझे नहीं लगता है वो कभी मिल पाएगी. वो इतनी अच्छी इंसान थी, इतनी अच्छी इंसान thought कि उनके साथ क्यों हर बार बहुत बार बुरा होता था, and you know all this question.
जब मैंने लॉ ऑफ अट्रैक्शन को स्टडी किया, मुझे ये चीज रियलाइज हुआ कि आप कितने भी अच्छे इंसान हो, लेकिन अगर देख रहे हो, अगर आपको यू नो नेगेटिव फील हो रहा है, अगर आपको दूसरों के लिए दूसरों का बुरा होते हो, आपको बुरा लग रहा है, यू आर फीलिंग बैड, यू आर फीलिंग नेगेटिव, इफ यू आर डूइंग दैट देन यू विल डेफिनेटली अट्रैक्ट मोर नेगेटिव सिचुएशंस इन योर लाइफ। आप कितने भी अच्छे इंसान हो, लेकिन अगर आप आसपास देख रहे हो, जैसे अभी कोरोना है, आपको बुरा लग रहा है, यार इतने लोग इन्फेक्ट हो गए, इतने लोग मर गए, और आपको डर लग रहा है, आपको यू नो अनसर्टेनिटी फील हो रही है, आपको एंग्जाइटी फील हो रही है, तो आप अपने वाइब्रेशन और अब नेगेटिव इमोशंस और वाइब्रेशन में जो भी मैच होता है, ऐसे एक्सपीरियंसेस को और अट्रैक्ट करोगे अपने लाइफ में। तो ये रीज़न है कि क्यों अच्छे लोगों के साथ बुरा होता है। तो आपको कुछ भी हो रहा है आस पास आपके सराउंडिंग में, आई वॉन्ट यू टू यू नो स्टे डिसकनेक्टेड फ्रॉम देम। यू नो आप देखो न्यूज़, ऐसे नहीं न्यूज़ मत देखो, लेकिन यू शुड फोकस ऑन बींग हैप्पी ऑल द टाइम, यू शुड फोकस ऑन फॉलोइंग योर पैशन, फॉलोइंग योर हैप्पीनेस, एंड योर जॉब शुड बी वेरी सिंपल, दैट डू थिंग्स दैट मेक्स यू हैप्पी, पूरा दिन खुश रहो नो मैटर व्हाट इज हैपनिंग अराउंड योर सेल्फ। द सेकंड क्वेश्चन, द सेकंड एफएक्यू इज, कैन यू यूज लॉ ऑफ अट्रैक्शन टू हेल्प अदर पीपल? द आंसर इज येस एंड नो। सो येस इफ द वॉन्ट समथिंग, जैसे अगर किसी आपके फैमिली मेंबर में आपको किसी को हेल्प करना है, आपके फ्रेंड है आपको किसी को हेल्प करना है, अगर वो चीज़ कुछ चाहते हैं, जैसे कोई आपके फैमिली मेंबर में ऐसा है जो बहुत टाइम से यू नो करियर में स्ट्रगल कर रहा है, उनको अच्छा जॉब चाहिए और वो कोशिश कर रहे हैं, तो आप उनको अट्रैक्ट, आप उनको हेल्प कर सकते हो थ्रू लॉ ऑफ अट्रैक्शन टू हेल्प देम टू अट्रैक्ट दैट ड्रीम जॉब। लेकिन अगर कोई ऐसा इंसान है जिसको कोई भी चेंज नहीं चाहिए, अपनी लाइफ में खुश हो, तो आप खुश ही, आप ऐसे चाहते हो कि मैं चाहता हूँ कि मेरा हस्बैंड या मैं चाहता हूँ कि मेरी वाइफ ऐसे करे, तो वो आप नहीं अट्रैक्ट कर सकते, बिकॉज एवरी सिंगल पर्सन इज अ क्रिएटर ऑफ देयर ओन लाइफ, यू कैन नॉट चेंज द लाइफ ऑफ अदर पीपल। सो कमिंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, हाउ टू यूज लॉ ऑफ अट्रैक्शन टू लूज वेट? या बहुत सारे लोग मुझे क्वेश्चन पूछते, सर हमारा मेरी बॉडी बहुत वो है, यू नो आई एम बहुत आई एम वेरी फैट एंड आई एम ओबेस, आई वांट टू लूज वेट, कैन आई यूज लॉ ऑफ अट्रैक्शन टू लूज वेट? द आंसर इज येस, यू कैन यूज लॉ ऑफ अट्रैक्शन फॉर एवरी स्मॉल स्मॉल थिंग इन लाइफ। सो यू नो आई ऑलवेज से दैट फीलिंग इज इम्पॉर्टेंट, आप जो फील करोगे, आप जो थिंक करोगे, वही चीज़ आप अट्रैक्ट करोगे। सो मैं काफ़ी लोगों को सिखाता हूँ कि आप कैसे अपना बॉडी को हेल्दी फिट कर सकते हो, आप कैसे वेट लूज कर सकते हो विदाउट एनी चेंजेस इन योर डाइट, विदाउट एनी चेंजेस इन योर एक्सरसाइज, आप अपने माइंड के पावर को यूज करके कैसे वेट लॉस कर सकते हो, एंड इट इज़ वेरी इजी, आप भी ट्राई कर सकते हो। सो यू नो लॉ ऑफ अट्रैक्शन सेज लाइक अट्रैक्ट्स लाइक, सो इफ यू वांट टू लूज वेट तो यू हैव टू स्टार्ट फीलिंग लाइट, यू हैव टू स्टार्ट फीलिंग दैट येस मैंने 3 किलो लूज कर दिया है, फॉर एग्जाम्पल, यू हैव टू स्टार्ट यू नो सेइंग अफर्मेशन दैट टुडे आई हैव लॉस्ट 3 kg वेट, यू नो आई हैव लॉस्ट 3 kg वेट, अपने आप को मिरर में देखो एंड इमेजिन करो कि 3 किलो वेट लॉस होगा तो आपका यू नो बॉडी फिगर कैसे चेंज होगा, आप आंखें बंद करके इमेजिन करो कि मैंने वेइंग स्केल के ऊपर खड़ा हूँ या खड़ी हूँ और मेरा वेट वही दिखा रहा है जो मुझे चाहिए। सो फील लाइट, यू नो फीलिंग इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, अगर आप गिल्टी फील करोगे खाना खाते समय, यार मैं ये खाना खा रहा हूँ या मेरा वेट बढ़ेगा, तो फिर आपका वेट हमेशा बढ़ने ही वाला है। सो व्हेनेवर यू आर ईटिंग फूड, यू शुड ब्लेस द फूड, यू शुड से थैंक यू फॉर द फूड, एंड यू शुड यू नो eat and say thank you so much for this tasty delicious healthy food which is helping me to lose weight. Aur aap pura din aap you know jabhi bhi time milta hai aap feel karo, yes I'm feeling loose, I'm feeling light, I'm feeling healthy, I'm feeling fit. Jaise hi aap ye cheez shuru karoge within 1 week time period, I believe that hum sab log aaram se 2-3 kilo weight aise hi lose kar sakte hain. So let me go to the next question, do we attract things we don't want in life? The answer is yes. हमारे लाइफ में बहुत सारी नेगेटिव चीज़ें जो आती है वो हम खुद ही अट्रैक्ट करते हैं थ्रू अवर थॉट्स और थ्रू अवर इमोशंस। बहुत बार हम नेगेटिव सोचते हैं तो नेगेटिव होता है, लेकिन बहुत बार नेगेटिव होता है जो हमने कभी सोचा भी नहीं हो। तो लोग मुझे काफ़ी पूछते थे, सर हमने तो सोचा ही नहीं था हमारे पास हमारे साथ ऐसा होगा तो क्यों हुआ? द आंसर इज इमोशंस। इमोशंस आर मोर पावरफुल देन थॉट्स, हमेशा ये याद रखना, इमोशंस आर 10 times मोर पावरफुल देन थॉट्स। अगर आप बुरा फील कर रहे हो या अगर आप गुस्सा फील कर रहे हो या अगर आप यू नो बहुत ही डिप्रेस फील कर रहे हो, तो आपके लाइफ में ऐसी सिचुएशन आएगी जो आपको और डिप्रेस फील करेगी, आपने कभी सोची भी नहीं होगी ऐसी सिचुएशन आएगी। सो ऑलवेज रिमेंबर, इमोशंस आर मोर पावरफुल देन थॉट्स। द फाइनल क्वेश्चन दैट पीपल आस्क अ लॉट इज, व्हाट इज द बेस्ट वे टू ट्रांसफॉर्म योर लाइफ?
So one of the best ways to transform your life is to practice every single day what you learn. So, you know, अगर आप जैसे आज आप सीक्रेट मूवी देखोगे तो उसमें आप जो सीखोगे, मैं चाहता हूँ कि आप डेली प्रैक्टिस करो. मैंने आपको तीन मॉर्निंग रिचुअल प्रैक्टिसेस बताई है. अगर आप डेली प्रैक्टिस करोगे, दैट विल चेंज योर लाइफ. यस. सो बिफोर आई एंड आई वॉन्ट टू यू नो गिव यू अ स्मॉल पार्ट ऑफ यू नो माई पारो इज अ वेरी यू नो इम्पोर्टेंट माई लाइफ. I spent 4 years of my college and it was happiest times of my life. You know, I made a lot of friends. I am still in touch with a lot of friends, a lot of teachers from Parul Institute. So a gift, a very small gift, but yeah, this can change your life. So maine ek 7 days ka online workshop design kiya hai, jiska normally fees mein 1,000 rupees lagta hu, but I want to give you this gift free of cost to all the students and all the faculty members and also your family members. आप अपने family के साथ भी share कर सकते हो, आप अपने friends के साथ भी share करते हो, कर सकते हो. This is a 7 days free online workshop जिसमें आपको daily सिर्फ 10 मिनट देना है और इससे आपको positive changes मिलना शुरू हो जाएंगे. इससे आपको law of attraction के बारे में और सीखने मिलेगा और जो 10 मिनट खाली आपको daily practice करनी है, इससे आपके अंदर काफ़ी positive changes आना शुरू हो जाएंगे. बहुत ही सिंपल है. ये जो वेबसाइट लिंक मैंने शेयर की है, आपको मेरे वेबसाइट पे जाना है, उसमें रजिस्टर करना है अपना ईमेल नेम एंड आईडी. आपको एक कंफर्मेशन मेल आ जाएगा विद इन 1 मिनट. आपको कंफर्मेशन मेल खोलना है, उसके अंदर लिंक पे क्लिक करना है, यू आर रजिस्टर्ड. नेक्स्ट डे आफ्टर 24 आवर्स यू विल स्टार्ट गेटिंग माई फर्स्ट चैलेंज. डेली 7 डेज के अंदर आपको 7 ईमेल्स आएंगे, 7 चैलेंजेस आएंगे. अगर आपने वो 7 चैलेंजेस कंप्लीट कर दिए, यू विल गेट अमेजिंग रिजल्ट्स एंड दिस इज ऑल फॉर फ्री. यू कैन शेयर इट विद द पीपल अराउंड यू, कैन शेयर इट विद एवरीवन. हम आपको मेल के थ्रू भी शेयर करेंगे. एंड आई बिलीव दैट इफ आई कैन अचीव ऑल माय ड्रीम्स इन लाइफ, एवरी सिंगल वन ऑफ यू कैन अचीव ऑल योर ड्रीम्स, बिकॉज लॉ ऑफ अट्रैक्शन इज अ यूनिवर्सल लॉ. हम सबके लिए काम करता है. एंड आई बिलीव दैट टुडे यू नो दिस अपॉर्चुनिटी दैट यू आर गेटिंग, don't miss this opportunity to connect with mind, body and soul. I will help you to achieve your dreams. I will help you to manifest your goals. And remember, nothing is impossible. You have the power to change your destiny. And you can also follow me on my Facebook fan page. I have more than 60,000 fan followers on Facebook. Recently, I'm on Instagram page. We start here. I think we have around 3,000, 4,000 followers on Instagram. एंड रिसेंटली हमने यूट्यूब चैनल भी स्टार्ट किया है, तो हमारे 2-3 हज़ार फॉलोअर्स वहाँ पे भी है. सो इफ यू वॉन्ट टू लर्न मोर अबाउट लॉ ऑफ अट्रैक्शन, इफ यू वॉन्ट टू यू नो लर्न मोर ऑन डेली बेसिस, गेट डेली मैसेजेस एंड पोस्ट, प्लीज फॉलो मी ऑन माई सोशल मीडिया. थैंक यू सो मच. सो यस डॉक्टर अश्विन, आई एम डन विथ माई प्रेजेंटेशन एंड द वेबिनार. एंड इफ देयर आर एनी क्वेश्चन, आई एम वेरी हैप्पी टू आंसर देम. Yes, sir. Yeah. Thank you so much for such a nice information you provide to our students. It will very beneficial for our students during the pandemic and the examination schedules going on right now. So, sir, I have one question. It will be asked to the one viewer. Okay. Hello. Yeah. It's related with this, sir. What is the Please ask. Yeah. Sir, the question is, what is the impact of positive thinking in our life? Okay. So, always remember this, you know, first of all, thank you so much for asking me this question. Always remember that every situation in our life, there is no positive or negative situation. It's all about our perception. Agar aap chaho to aap har ek situation ko positive way mein le sakte ho. Agar aap chaho to aap har ek situation ko negative way mein le sakte ho. सो आपके पास दो ऑप्शन है, इधर यू वॉन्ट टू टेक इट इन अ पॉजिटिव वे, इधर यू वॉन्ट टू टेक इट इन अ नेगेटिव वे. तो दोनों में क्या फर्क है मैं आपको बताता हूँ. इफ यू टेक एवरी सिचुएशन इन अ पॉजिटिव वे, यू विल बी ऑलवेज हैप्पी ऑल द टाइम एंड यू विल इट विल हेल्प यू टू अट्रैक्ट मोर पॉजिटिव सिचुएशन इन योर लाइफ. दैट विल बी योर ड्रीम जॉब, ड्रीम्स, ऑल द काइंड ऑफ ड्रीम्स, यू नो दैट इज समथिंग द लाइफ यू वॉन्ट टू लिव. बट इफ यू सी एवरी situation in a negative way, then you will be always feeling negative and complaining and attracting more negative things in your life. So it's all about
व्हाट इज योर फोकस, यू नो लॉ ऑफ अट्रैक्शन हमेशा यही बोलता है कि आपका फोकस किस चीज पर है। अगर आप पॉजिटिव हो तो आपके, अगर आप पॉजिटिव सोचोगे तो आप ऑटोमेटिकली पॉजिटिव थिंक एंड फील करना शुरू कर दोगे। अगर आप ऑटोमेटिकली पॉजिटिव फील करोगे तो आपके लाइफ में और ऐसे लोग आएंगे, सिचुएशन आएगी जिससे आप और अच्छा फील हो और पॉजिटिव फील हो। सो इट्स अ चेन रिएक्शन, या तो पॉजिटिव चेन रिएक्शन होगा या तो नेगेटिव चेन रिएक्शन होगा। अगर आप चाहते हो कि मेरी लाइफ बहुत अच्छी हो तो पॉजिटिव चेन रिएक्शन करना जरूरी। अगर आपको यू नो आपको नहीं पता है क्या करना है तो आजकल देखोगे तो नॉर्मली में लाना तो कभी कुछ पॉजिटिव होता है कभी नेगेटिव होता है, और बहुत लोगों को पता भी नहीं है कि उनके पास ये पावर है कि वो अपना फ्यूचर चेंज कर सकते हैं। सो इफ यू प्रैक्टिस डेली कॉन्शियसली देन यू कैन क्रिएट योर लाइफ स्टेप बाय स्टेप, एंड पॉजिटिव थॉट इज द फर्स्ट स्टेप दैट विल चेंज योर लाइफ। सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू सी द पॉजिटिव इन एवरी सिचुएशन बिकॉज दैट विल हेल्प यू टू बिकम वन ऑफ द मोस्ट हैप्पीएस्ट एंड वन ऑफ द मोस्ट सक्सेसफुल पर्सन इन द वर्ल्ड। Thank you so much, sir. Sir, we have one more questions asked to the our student. It's related with the upcoming examinations. How to use law of attractions for our examinations, and what kind of the results we get it? Okay, so you know, as I shared my own success story, ke main daily visualize karta tha. Main sabse pehle, the most important thing is aise abhi aapke examination already chal rahe. I understand that you are in the final phase of your examination, and always remember one thing ke agar aap bahut hi tension leke ya stress leke padhoge to wo ek negative impact deta hai. Aur bahut bar aisa hota hai, mere sath to hota tha, that lot of time I used to study a lot but exam ke time pe because of that stress and tension main answer bhul jata tha. So that is something which is a very common problem with lot of students. So I always say that you know आप एग्जाम के टाइम पे लास्ट मोमेंट पे कभी मत पढ़ो, क्योंकि दिन पे बस मैं एंजॉय करता था। आई यूज्ड टू वॉच कॉमेडी शोज, आई यूज्ड टू लिसन टू म्यूजिक, यू नो आई यूज्ड टू गिव माय माइंड अ बिट रेस्ट, थोड़ा सा रिलैक्स होता था, बिकॉज़ बीइंग हैप्पी एंड एंजॉयिंग व्हाट यू स्टडी इज वेरी इंपॉर्टेंट। मार्क्स लेने के लिए मत पढ़ो, आपको नॉलेज चाहिए, नॉलेज के लिए पढ़ो, स्किल्स डेवलप करने के लिए पढ़ो। और एग्जाम के टाइम पे आप बस एक गोल सेट करो कि मुझे इतने मार्क्स लाने हैं। आई बिलीव दैट ऑलमोस्ट हर एक स्टूडेंट कोई ना कोई गोल सेट करता हुआ कि मुझे इस बार इतने लाने हैं, 70%, 60%, 80%, हर एक के माइंड में कुछ ना कुछ गोल होता होगा, कुछ ना कुछ डिजायर होता होगा। तो मैं ये चाहता हूँ कि आप डेली 5 से 10 मिनट आंखें बंद करके इमेजिन करो, विजुलाइज करो कि मेरे इतने मार्क्स आ गए हैं, रिजल्ट आ गया है, मेरे को जितना चाहिए थे उतने मार्क्स आ गए। ये जो प्रोसेस है उसको बोलते हैं विजुअलाइजेशन प्रोसेस। एंड व्हेन यू क्लोज योर आईज एंड इमेजिन, विजुअलाइज व्हाट यू वांट, ऑलवेज रिमेंबर टू फील हैप्पी, फीलिंग हैप्पी इज वेरी इंपॉर्टेंट। आपको कितनी खुशी होगी जब आपका ड्रीम रिजल्ट मिलेगा, इमेजिन इट एंड फील इट। अगर आप ये 10 मिनट प्रैक्टिस करोगे, अगर आप स्टडीज को एंजॉय करोगे, अगर आप एग्जाम्स में भी यू नो रिलैक्स होके कूल काम होके एंजॉय करके जाओगे, आई थिंक इट विल मेक अ ह्यूज डिफरेंस। आपको जो भी चीज़ आपने पढ़ी है आपको सब याद रहेगी और आप 100% अपना दे पाओगे एग्जाम में, तो दैट विल मेक अ ह्यूज डिफरेंस। और अपने आप को मोटिवेट करते रहो कि यस आई विल गिव माय 100%, मेरे बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे, रिजल्ट्स बहुत अच्छा आएगा, यू नो आई एम गोइंग टू गिव माय 100%। तो सेल्फ मोटिवेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट। सो विजुलाइज करो, सेल्फ मोटिवेट करो, और थोड़ा सा एंड टाइम पे पढ़ाई कम करो और अपने आप को कूल काम एंड पॉजिटिव रखो, दैट इज मोर इम्पॉर्टेंट बाई वाइल गिविंग दिस एग्जामिनेशन। सो अगर आप ये तीन चीज करोगे थैंक यू सो मच सर, वंडरफुल सेशन एंड द वेरी इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेटिव सेशन टू डिलीवर बाई यू। वंस अगेन सर आई थैंक्स टू यू ऑन बिहाफ ऑफ द माई होल फैकल्टी ऑफ कॉमर्स पारुल यूनिवर्सिटी एंड द एंटायर सपोर्टिंग डिपार्टमेंट्स एंड द टीम्स ऑफ द पारुल यूनिवर्सिटीज एंड ऑन माई ओन सेल्फ सर ऑन एक्सटेंड टू वेरी हार्टली थैंक्स टू टूडेज टू यू सर। So once again, thank you so much, sir. Thank you so much, Dr. Ashwin. And you know, I would like you to also share the 7 days free workshop with all the students and the faculties so that you know they can take the advantage of this free workshop. Sure, sir. Sure, definitely, sir. Yeah. Thank you. Thank you. Yeah. Thank you so much once again. Thank you. Yeah. Bye. Yeah. Bye.